Good morning, everyone, and we are doing the revision of chapter Contemporary South Asia. And in this chapter, we have discussed about what do we mean by South Asia, what are the countries which constitute the South Asia. Other than this, we have also taken an overview of all the countries of South Asia. What is the domestic politics of the South, of the countries of South Asia? That was only in brief. And we have also discussed that a survey was done recently in order to know the opinion of the people regarding the democracy. And in this survey, what we find that it was established through this survey that the people of South Asia, they have the attitude of supporting the democratic government in their country. They support democracy, and this is really important because jis tarah ka developments ho raha hai South Asia ke country mein, especially in Nepal and Bangladesh. So we can say that the whole region is moving towards the path of democracy. So we will discuss some of the data. First of all, the data which are available to us, we will discuss those data. In this we see that there are five countries whose the survey is done in these five countries only. The countries are Bangladesh, Nepal, Pakistan, India, and Sri Lanka. Isn't it? These five countries are the important countries of South Asia. Other than these five, there is Bhutan and Maldives, which are very small countries. So जो सर्वे किया गया वो इन पांचों कंट्रीज में किया गया, और जो सर्वे का रिपोर्ट था उसके अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट ऑफ द सर्वे, व्हाट वी सी दैट इन बांग्लादेश 79 पीपल इन 100, द फिगर्स आर इन परसेंटेज. सो 69% ऑफ द पीपल सेड दैट डेमोक्रेसी इज प्रेफरेबल फॉर देम. ओके, दिस वाज 69 आउट ऑफ 100, और वी कैन से 69% लोगों ने ये कहा कि डेमोक्रेसी जो है वो प्रेफरेबल है. एंड उसी कंट्री में जो 6 लोग थे उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि समटाइम्स स्कॉलरशिप इज समटाइम्स इट इज इट बिकम्स इम्पॉर्टेंट दैट डिक्टेटरशिप शुड बी देयर. तो 6 लोग जो थे 100 में से 6 लोगों ने कहा कि कभी कभी डिक्टेटरशिप भी जरूरी हो जाता है. तो दे आर एक्चुअली सपोर्टिंग डिक्टेटरशिप, द 6% पीपल. एंड देन 25% ऑफ द पीपल आर सच दैट हु आर पॉलिटिकली न्यूट्रल एंड टोटली इनएक्टिव, बिकॉज दे आर ऑफ द ओपिनियन दैट इट डज नॉट मेक एनी difference to their life, it does not matter to them ki democracy hai ya nahi hai, they have nothing to do with this question. To ye jo data hamare paas hai, okay, it's about Bangladesh only. And now we see in another country like India. In India, 70% of the population said that they support the democratic government, and 9% were of the opinion that sometimes it becomes essential to establish dictatorship. And the third one, in which we have seen that people have given the statement that
it makes it does not matter to them whatever form of government is there. The government is democratic or autocratic, they have nothing to do with this thing. And in India there are 21% of the people who are of this opinion. Okay, and now we see in the country of Nepal. In Nepal, 62% are supportive of the democracy. Okay, and then 10 people are supportive of autocratic or dictatorship. And then we see that 49%, 28%, you know, 28% of the population is of the opinion that it does not make any change to their life, be it democracy or be it autocracy. So this is the data, 62, 10 and 28. And now we will see in Pakistan. In Pakistan, what we find that 37 people are in support of democracy. They are supporting democracy, only 37%. 14% of the people were of the opinion that dictatorship sometimes become important. Okay, and remaining 49% of the people are of the opinion that it does not make any change to their life, whichever government is there. The government may be democratic, the government may be undemocratic, and it does not make any change in their life. So such 49% people are there who are holding such views. Okay, so now we will analyze this data. So if we have to collect the data for the whole of South Asia, so usme South Asia ki jo ye five we left Sri Lanka is also there. Just wait a moment. Sri Lanka mein 71% population are supportive of the democratic form of government. Then 11 are supportive of the dictatorship. Okay, and 18% of the population is of the opinion that it does not make any difference if the government becomes democratic or autocratic. So now we will see we have discussed about each country separately, right? And now we want to know the data for the whole of South Asia. Puri South Asia mein agar hum dekhein कि कितने लोग हाउ मेनी पीपल आर सपोर्टिव ऑफ द डेमोक्रेटिक सिस्टम, तो वो कैसे हम पता करेंगे, हाउ वी विल नो. ये दीज आर द फाइव मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंट्रीज ऑफ साउथ एशिया, इनका डेटा हमारे पास है. तो अगर हम इसका एवरेज निकाल लेते हैं, ये जो डेटा वी हैव दिस डेटा, अगर हम लोग इसका एवरेज निकाल देते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, पूरी की पूरी साउथ एशिया का क्या ट्रेंड है, वहां पर डेमोक्रेसी को लोग सपोर्ट करते हैं या ऑटोक्रेसी को लोग सपोर्ट करते हैं, क्या ओवरऑल वहां पर सिचुएशन है, ये हमें पता चल जाएगा बाय मेजरिंग द एवरेज ऑफ दीज नंबर्स. ओके, सो व्हाट अबाउट साउथ एशिया. साउथ एशिया में हमारा क्वेश्चन है कि हाउ मेनी परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन इन साउथ अमेरिका is supportive of the democracy. They are of the opinion that democracy is a preferable form of government. So in this situation you will have to add up these numbers. Like in Sri Lanka, 71% population were of the view that the democracy is more suitable. तो हमने 71 को ऐड किया, इंडिया के 70 को ऐड किया, बांग्लादेश के 69 को, देन नेपाल में 62 और पाकिस्तान में 37. इन सबको अगर हम ऐड कर देते हैं तो व्हाट वी विल गेट. ठीक है, इन तीनों को, इन पांचों को ऐड करके हमें 309 मिलता है. एंड नाउ इन ऑर्डर टू नो द एवरेज ऑफ दिस रीजन, वी विल डिवाइड दिस 309 बाई 5 एंड व्हाट वी विल गेट. वी विल गेट 5, 6, 30 एंड देन 5,
अराउंड 520 होगा, इसको अगर हम पॉइंट्स में निकाले तो 5 1 5 40, ठीक है, ये 61.8% निकल रहा है इसका एवरेज, उन लोगों का एवरेज जो कि सपोर्टिव है डेमोक्रेसी के इन डिफरेंट 5 कंट्रीज। तो अब यहाँ पर हमारा इनको इनका एवरेज जब हमने निकाला तो हमारा एवरेज आ रहा 61.8, यानी कि इन द होल ऑफ साउथ एशिया 61.8% ऑफ द पीपल आर ऑफ द ओपिनियन दैट डेमोक्रेसी इज मोस्ट सुटेबल फॉर देयर कंट्री। सो हियर वी कैन राउंड अप दिस फिगर बिकॉज इट 61.8, नाउ आफ्टर राउंडिंग इट अप वी विल गेट 62%। So the average is 62%, and in this we can see ki har jagah more than half jo hai he support the more than a half of the population is supportive of the presidency. More than half of the population is supportive of the democracy in Sri Lanka, in India, in Bangladesh, in Nepal also, but in Pakistan the condition is quite different, because in Pakistan what we see that only 37% of the population is supportive of the democratic government. And in this, why this number is so low, because the number of those people who are neutral, who are inactive politically, that number is very great, that number is very high in Pakistan. You can see जिन लोगों को पॉलिटिक्स में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, हु आर कम्प्लीटली पॉलिटिकली इनएक्टिव, उनका नंबर अगर हम कहें श्रीलंका में 18 है, इंडिया में 21 है, देन बांग्लादेश में 25 है, नेपाल में 28 है और पाकिस्तान में 49 है। तो ये जो पाकिस्तान का डेटा हमें मिला है, दैट डेटा इज अगेंस्ट डेमोक्रेसी, बिकॉज 49% ऑफ द पॉपुलेशन इज नॉट कनेक्टेड विद द पॉलिटिक्स, दे थिंक दैट कोई भी राजा हो, कोई नृप हो ही हमें कहानी, कोई भी राजा हो उससे हमें कोई हानि नहीं होने वाला है। तो दिस इज द एटीट्यूड विच इज मेकिंग पाकिस्तान अ लेस डेमोक्रेटिक कंट्री। ओके, तो अगर इसको हमने पूरे साउथ एशिया में देख लिया, और पाकिस्तान एक ऐसी कंट्री है जहाँ पर कि लोग डेमोक्रेसी के लिए उतना ज़्यादा सपोर्ट जो है वो नहीं मिल पा रहा है। ओके, and now we will see another data, it's a bar graph, so this bar graph is about how much suitable is democracy for their country. इसमें भी इन्हीं पांचों कंट्री के जो लोग हैं, पीपल इन दीज फाइव कंट्रीज हैव बीन, उनके जो व्यूज हैं वो लिए गए हैं, ठीक है। और इससे ये हम कंक्लूजन पे देख रहे हैं, पहुंच रहे हैं कि बांग्लादेश में, इन बांग्लादेश of the population are of the opinion that democracy is most suitable for their country. Okay, they are of the opinion that democracy is very much suitable for their country and they must adopt this democratic form of government. And then after Bangladesh there is Sri Lanka. In Sri Lanka, number of such people or percentage of such people who are of the opinion that democracy is suitable, very suitable, इसमें suitable और very suitable को मिला के चल रहे हैं, तो those who are of the opinion in Sri Lanka that democracy is very suitable for their country, that percentage is 92%. Okay, and now we will see the our country India. In India we find that this India. In India also we see that around 92% of the people are of the opinion
that democracy is very much suitable for our country India. And now comes the country Pakistan. In Pakistan, what we see that people, 84% of the people are of the opinion that democracy is the suitable form of government. तो यहाँ पर हमें ये समझ में आ रहा है कि जो population है that is not politically neutral because 84% of the people are saying that democracy is most suitable for their country, है ना? तो ये जो है ये हमारा main data हो जाता है जिसमें हम देख रहे हैं कि कितने लोग हैं, कितना percentage है जो कि ये चाहता है कि उसको शुरू किया जाए. लाइक अब हम इसका भी हम एवरेज निकाल सकते हैं. वी आर अगेन मिसिंग नेपाल. नेपाल इज नॉट देयर. इन नेपाल वी विल सी दैट 79% ऑफ द पॉपुलेशन इज ऑफ द ओपिनियन दैट डेमोक्रेसी इज वेरी सुटेबल फॉर देयर कंट्री. नाउ वी विल सी कि इफ यू सी इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ साउथ एशिया सो व्हाट इज दिस नंबर, है ना? जैसे हमने पर कैपिटा इनकम, इसमें हम ये निकालेंगे कि किस तरह से ये साउथ एशिया का एवरेज निकालेंगे. ओके, यहाँ वी विल अगेन एड अप ऑल दीज नंबर्स. 9 + 3 = 12. Okay, and now we will divide it by 5. And now what we will get? 5 is 40. Around 86%. It's 44. Because when we add up these numbers, it will come 440. And when we will divide this 440 by 5, we will get 5 8s of 40, and 5 8s of 40, it's 88%. So overall, in South Asia, 88% of the population is in favor of democracy. They are of the opinion that democracy is the most suitable form of government. So in this because of these are the proof, है ना? अभी हमने जो दो डेटा को हमने एनालाइज किया, ये डेटा इस बात को प्रूव करते हैं कि साउथ एशिया में डेमोक्रेसी जो है वो एक्सपैंड कर रहा है. ईयर बाय ईयर डेमोक्रेसी हैज एक्सपैंडेड द ग्लोबल इमेजिनेशन ऑफ डेमोक्रेसी. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन में कम लाइक यू हैव टू एक्सप्लेन द स्टेटमेंट. द स्टेटमेंट इज दैट द साउथ एशियन एक्सपीरियंस ऑफ डेमोक्रेसी हैज एक्सपैंडेड द ग्लोबल इमेजिनेशन ऑफ डेमोक्रेसी. एक्सप्लेन द स्टेटमेंट. सो इन दिस टाइप ऑफ सिचुएशन यू विल हैव टू एक्सप्लेन द स्टेटमेंट बाई गिविंग दीज टू डेटा, है ना? जिन दो डेटा को हमने अभी डिस्कस किया है उसके बारे में ही आपको सब कुछ बताते हुए ये डिस्कस करना है कि कैसे हम कह सकते हैं कि साउथ एशिया में जो एक्सपीरियंस रहा है डेमोक्रेसी का, उसके कारण ग्लोबल इमेजिनेशन ऑफ डेमोक्रेसी जो है वो एक्सपैंड करती जा रही है. ओके, एंड अदर देन दिस वी विल सी दैट वन मोर डेटा इज गिवन इन योर बुक, एंड दिस इज रिगार्डिंग द UNDP, United Nations Development Program. Okay, you have read about this United Nations Development Program in in your class 10th syllabus. ये क्या होता है? I'm just telling you. I told you earlier also because these are very important thing. Like जो UNDP होती है, United Nations Development Program. This UNDP produces an index every year. This index is known as HDI, Human Development Index. Okay, और ये जो Human Development Index होता है,
उसमें हम क्या देखते हैं कि जो डिफरेंट कंट्रीज होते हैं उनकी रैंकिंग की जाती है और किस बेसिस पे रैंकिंग होती है. द रैंकिंग इज ऑन द बेसिस ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट विच हैज बीन अचीव्ड बाय दैट पर्टिकुलर कंट्री. इस कंट्री इसमें ह्यूमन डेवलपमेंट का क्या मतलब हम करते हैं, व्हाट इज व्हाट वी मीन बाय ह्यूमन डेवलपमेंट. ह्यूमन डेवलपमेंट का मतलब ये होता है कि ह्यूमन रिसोर्स कितना डेवलप्ड है, उनकी लिटरेसी रेट क्या है, उनकी नेट अटेंडेंस रेशियो क्या है, उनका कितने लोगों को हेल्थ फैसिलिटीज अवेलेबल हैं, कितने डॉक्टर्स अवेलेबल हैं पर 1000 पर्सन, ठीक है, लिटरेसी रेट क्या है, देन लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट क्या है, इन सब से हम पता करते हैं कि वहाँ पर ह्यूमन डेवलपमेंट हुआ है या नहीं हुआ है. ह्यूमन डेवलपमेंट मतलब ह्यूमन रिसोर्स को डेवलप करने के लिए जो चीज़ें चाहिए, तो दो टू इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स आर रिक्वायर्ड फॉर द डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स. दैट इज द फर्स्ट इज एजुकेशन एंड द सेकेंड इज हेल्थ. तो अगर हमारे यहाँ एजुकेशन और हेल्थ की सिस्टम अच्छी है तो दैट विल कंट्रीब्यूट टूवर्ड्स ह्यूमन डेवलपमेंट. और अगर हमारे यहाँ अच्छी नहीं है हेल्थ एंड एजुकेशन का सिस्टम तो ये हमारे ह्यूमन डेवलपमेंट को पीछे ले जाएगी. तो इसके रिगार्डिंग एक हमारे पास डेटा अवेलेबल है, वी विल एनालाइज दैट डेटा ऑल्सो. लाइक फर्स्ट ऑफ ऑल वी सी अबाउट द लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ. वॉट इज दिस लाइफ एक्सपेक्टेंसी? लाइफ एक्सपेक्टेंसी मीन्स what is expected span of life at the time of birth. जब भी किसी बच्चे का बर्थ हो रहा है तो उस समय उसकी एक्सपेक्टेड लाइफ कितनी होगी, ये जो होता है इसी को हम लोग लाइफ एक्सपेक्टेंसी कहते हैं. एंड लाइफ एक्सपेक्टेंसी डिपेंड्स अपॉन द हेल्थ सिस्टम, द हेल्थ फैसिलिटीज विच आर प्रिवेलिंग इन अ कंट्री. जितना अच्छा हमारे कंट्री का हेल्थ सिस्टम होगा उतना ही ज़्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी होगी. अदर देन हेल्थ सिस्टम देयर इज आल्सो रिक्वायरमेंट ऑफ अदर थिंग्स लाइक न्यूट्रिशियस फूड का जो अवेलेबिलिटी है, अगर वो हो रहा है तो भी हमारा लाइफ स्पैन जो है वो बढ़ेगा. तो लाइफ स्पैन इज अ वेरी लाइफ स्पैन नॉट अ लाइफ एक्सपेक्टेंसी is a very important factor in determining the human development of a country. If a country is having a lower life expectancy age, then we will say that country has is not doing sufficient in the context of human development. So we will see what is life expectancy at birth in the whole world. It is 72.2% for the whole of the world. So life expectancy. Life expectancy at birth. So in this regard you see कि अगर हम पूरे वर्ल्ड को देखें तो पूरे वर्ल्ड में जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है दैट इज 72.2% 72.2 years for the whole world. Okay? एंड देन अगर वर्ल्ड में से हम सिर्फ डेवलपिंग कंट्रीज जो हैं उनकी क्या कंडीशन है, डेवलपिंग कंट्रीज में क्या है लाइफ एक्सपेक्टेंसी, अगर हम इसको देखते हैं तो व्हाट वी फाइंड इट कि इन डेवलपिंग कंट्रीज द लाइफ एक्सपेक्टेंसी इज लेसर देन द वर्ल्ड. पूरे वर्ल्ड का जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है उससे डेवलपिंग कंट्री का लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम है एंड दैट इज 70.7 ईयर्स. ओके एंड नाउ वी विल सी, पहले हमने पूरे वर्ल्ड का देखा, फिर उस वर्ल्ड के अंदर हमने एक पर्टिकुलर जो सेगमेंट है हमारा डेवलपिंग कंट्रीज का उसको हम देख रहे हैं. अब इस डेवलपिंग कंट्री के अंदर जो साउथ एशिया है हम उसको कंसिडर करेंगे. तो व्हाट इज द एक्सपेक्टेड लाइफ इन साउथ एशिया एट द टाइम ऑफ बर्थ?
In South Asia, it is 69.3 years. Okay, it's 69.3 years in South Asia. एंड नाउ अब हम साउथ एशिया के भी अंदर देखें. देखो धीरे धीरे हम क्या हो रहे हैं, पार्टिकुलर होते जा रहे हैं. पहले हमने जनरल इन जनरल पूरे वर्ल्ड का देखा, फिर हमने डेवलपिंग कंट्रीज का देखा, फिर हमने साउथ एशिया का देखा, और अब हम साउथ एशिया के जो इंडिविजुअल कंट्रीज हैं वहां पर क्या लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो देख रहे हैं. तो अगर हम बांग्लादेश को, अगर हम श्रीलंका को देखें, तो श्रीलंका में लाइफ एक्सपेक्टेंसी इज एट 75.5 ईयर्स. So these are the life expectancy in the world, in the developing countries, in Southeast. And now in Bangladesh, in Sri Lanka. In Sri Lanka, it's 75.5 years. So you can just see that in Sri Lanka, the life expectancy is more than the लाइफ एक्सपेक्टेंसी इन द वर्ल्ड. पूरे वर्ल्ड में जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो 72.2 ईयर्स है, और श्रीलंका में वो 75.5 ईयर्स हो जाता है. तो इसका मतलब हम क्या कहेंगे कि श्रीलंका में ह्यूमन डेवलपमेंट अच्छा हो रहा है. श्रीलंका के लोगों को, द पीपल आर गेटिंग हेल्थ फैसिलिटीज ऑल्सो इन अ प्रॉपर मैनर एंड इन अ प्रॉपर एंड एफिशियंट मैनर. दैट इज वाई वहां पर लाइफ एक्सपेक्टेंसी इतनी अच्छी है. इट्स अ गुड लाइफ एक्सपेक्टेंसी. इट इज मोर देन द लाइफ एक्सपेक्टेंसी विच इज कंसिडर्ड फॉर द होल वर्ल्ड. ओके, एंड नाउ वी विल सी इन बांग्लादेश. इन बांग्लादेश व्हाट इज द लाइफ एक्सपेक्टेंसी? इट्स 72.8 ईयर्स. Okay, and this is also good because अभी भी अगर हम देखें तो ये जो बांग्लादेश में हम देख रहे हैं वो पूरे वर्ल्ड की लाइफ एक्सपेक्टेंसी से आगे ही है. एंड नाउ वी सी नेपाल. इन नेपाल इट इज 70.6 ईयर्स. ओके, 70.6 ईयर्स जो है वो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है नेपाल में. अब हम पाकिस्तान को अगर देखें तो पाकिस्तान में ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, पाकिस्तान में ये है 66.6. एंड नाउ वी विल सी व्हाट इज द लाइफ एक्सपेक्टेंसी इन आवर कंट्री. इन आवर कंट्री इट्स 68.8. तो we can see these all are the countries of South Asia. और इन सारे countries में जो highest life expectancy है वो श्री लंका की है. And the lowest life expectancy is of Pakistan, है ना. और इंडिया की भी condition अच्छी नहीं है because we are at the second last position. 66 है पाकिस्तान का अगर, तो इंडिया का 68.8 है, जो कि बहुत ही लो कहा जाएगा. व्हाई सच अ लो लाइफ एक्सपेक्टेंसी इज देयर इन इंडिया? बिकॉज देयर इज लैक ऑफ हेल्थ फैसिलिटीज. गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स आर देयर, गवर्नमेंट डॉक्टर्स आर देयर, गवर्नमेंट इज प्रोवाइडिंग द फैसिलिटी, बट द क्वालिटी ऑफ द फैसिलिटी इज नॉट गुड. पीपल प्रेफर टू गो टू प्राइवेट हॉस्पिटल्स If they are, they have the money. तो ये condition prevail कर रही है जो कि हमारे country के लिए बहुत ही बुरा जिसको कहा जाएगा. इसी तरह से अगर other criteria जो दिया गया है अगर हम उसको भी consider करते हैं, तो उन सारे criteria में what we find कि श्रीलंका जो है वो most of in these criteria, श्रीलंका is at the higher level. Like अगर हम literacy rate को भी देखते हैं तो लिटरेसी रेट श्रीलंका में 91.2% है,
और वही लिटरेसी रेट अगर हम इंडिया की देखें तो वो दैट इज 69.3%, जो कि बहुत ही कम है. 91 कहाँ, 91 है श्रीलंका का और हमारा है 69.3%. तो ये चीज़ें जो है वो इंडिकेट कर रही हैं कि हमारे कंट्री का ह्यूमन डेवलपमेंट अच्छा नहीं हुआ है. और अगर इसको हम श्रीलंका से कंपेयर करें तो श्रीलंका में काफ़ी अच्छा है, और श्रीलंका के अलावा बांग्लादेश का भी डेवलपमेंट बहुत पॉजिटिव डायरेक्शन में हो रहा है. सो दिस इज ऑल फॉर टुडे. वी विल डिस्कस द चैप्टर इन द नेक्स्ट क्लास.